उसैद उम्र सिर्फ 4 साल। 10 अक्टूबर को चौथा जन्मदिन मनाना था। घर में गुब्बारे सजने थे, मेहमान आने वाले थे, लेकिन अब उस घर में सिर्फ सन्नाटा है। मां की आंखों में आंसू है, हाथ में बच्चे की तस्वीर। पिता की आवाज भारी हो जाती है जब वो कहते हैं, अगर पोस्टमार्टम होता तो हमें सच्चाई पता चलती। हमने तो सरकार पर भरोसा किया था। नागपुर में हमने ब्लड टेस्ट वगैरह करवाया तो डॉक्टर ने बोला ये इसकी किडनी वर्क नहीं कर रही है, इसके डायलिसिस कराना पड़ेगा अपने। तो डॉक्टर नागपुर के डॉक्टर ने आपको बताया कि इसकी वजह क्या है, किडनी वर्क क्यों नहीं कर रही है? नागपुर के डॉक्टरों ने नहीं बता पाया, वजह नहीं बता पाया कि किस वजह से हुआ ये। अच्छा, जब ये घटना हो गई आपके बच्चे के, मतलब जाहिर तौर पे बड़ी दुख की बात है, लेकिन जब आप घर पे शव लेके आए बच्चे के पोस्टमार्टम के लिए, किसी भी प्रशासन के आदमी ने आपसे कहा? जी नहीं, बिल्कुल नहीं कहा। लेकिन सिस्टम की बेरुखी देखिए, न तो जांच हुई न पोस्टमार्टम। उसे अब सिर्फ एक याद बनकर रह गया है। पोस्टमार्टम के लिए प्रशासन के किसी आदमी ने बोला था? जी नहीं, किसी ने नहीं बोला। 10 तारीख को आपके बच्चे का जन्मदिन था? जी, 10 अक्टूबर को मेरे बच्चे का बर्थडे था। अफसोस कि लेकिन वो दिन ही नहीं आ पाया। सरकार अब पाबंदी लगा रही है कोल्ड ड्रिप पे। जब 9 बच्चे खत्म हो चुके हैं और आधे से ज्यादा तो सीरियस है। 5 साल का अदनान मासूम को बुखार हुआ था। सरकारी डॉक्टर ने खुद पर्चे पर लिख दिया था, दिन में 4 बार कोल्ड ड्रिप। घर वालों ने वही दवा दी जो डॉक्टर ने बताई, लेकिन उसी सिरप ने उनकी दुनिया उजाड़ दी। अदनान की मासूम मुस्कान तस्वीरों में कैद रह गई। परिवार से उनकी खुशियों की वजह छिन गई। 6 साल का हितंश और 8 साल की ऋषिका। खेलने कूदने की उम्र थी, लेकिन सिरप पीने के बाद दोनों की तबीयत बिगड़ गई और फिर मौत हो गई। इसी तरह शिवम, श्रेया और विकास के साथ भी हुआ। अब वो कमरे जिनमें बच्चों की हंसी गूंजती थी, वहां सन्नाटा है। ये सिर्फ छिंदवाड़ा की त्रासदी नहीं, पूरे सिस्टम पर सवाल है। जिन बच्चों को दवा से ठीक होना था, उनकी जान चली गई। 14 मासूम चले गए, पीछे छोड़ गए आंसुओं का सैलाब और सवालों का बोझ। सवाल ये, क्या इन मौतों से कोई सबक लिया जाएगा या मासूम बच्चों की मौत भी सिर्फ एक आंकड़ा बनकर रह जाएगी?